लहसुन ने फिर दिखाई चमक, सोयाबीन भी रहा मजबूत। किसानों की निगाहें अब बारिश और बाजार दोनों पर। नमस्कार किसान साथियों, आप देख रहे हैं अरवान न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ जतिन जैन। आज दिनांक 18 जुलाई 2026 को कृषि उपज मंडी समिति नीमच में कुल 31,807 बोरी उपज की आवक दर्ज की गई। आइए जानते हैं प्रमुख जिन्सों के भाव। गेहूं की आवक की बात करें तो आज 4,292 बोरी की आवक हुई। वही भाव 2,000 से 3,240 रुपये प्रति क्विंटल तक रहे। वही मॉडल भाव 2,700 रुपये प्रति क्विंटल। सोयाबीन की आवक की बात करें तो 9,576 बोरी की आवक दर्ज की गई और भाव 6,200 से 7,365 रुपये प्रति क्विंटल रहा। वही मॉडल भाव 7,200 रुपये। लहसुन की आवक की बात करें तो 12,475 बोरी की आवक दर्ज की गई। वही भाव 5,000 से 23,951 रुपये रहा। वही मॉडल भाव 15,200 रुपये। अब प्याज की आवक की बात करें तो नीमच मंडी में प्याज की आवक 1,207 बोरी की रही। वही भाव 650 रुपये से 2,730 रुपये रहे। वही मॉडल भाव 1,800 रुपये। वहीं पोस्ता दाना की आवक की बात करें तो 472 बोरी की आवक हुई और भाव 85,600 से 1,64,000 रुपये तक रहे। वही मॉडल भाव 1,22,000 से 500 रुपये। असलिया आवक की बात करें तो 562 बोरी असलिया की आवक हुई है। वही भाव 11,000 से 27,500 रुपये के रहे। वही मॉडल भाव 20,000 रुपये तक रहा। दिल्ली की आवक की बात करें तो 405 बोरी की आवक दर्ज की गई और भाव 7,000 से 12,200 रुपये प्रति क्विंटल रहा। वही मॉडल भाव 10,900 रुपये रहा। धनिया की आवक की बात करें तो 156 बोरी धनिया की आवक दर्ज की गई और भाव 12,001 से 15,000 रुपये तक रहा। वही मॉडल भाव 14,200 रुपये तक रहा। मंडी में लहसुन का जलवा बरकरार है। पोस्ता ने भी दिखाई दमदार चाल। वहीं सोयाबीन की मजबूत कीमतों से किसानों के चेहरे खिले। मालवा में कहते हैं भाव अच्छे हो तो किसान का पसीना भी सोना बन जाता है। किसान साथियों, ऐसे ही रोजाना नीमच, जीरन और आसपास की मंडियों के ताजा भाव पाने के लिए जुड़े रहिए हर बार न्यूज़ के साथ। जय जवान जय किसान।